दांत खट्टे करना मीन्स टू डिफीट समवन। विंध्याचल ने ब्रह्मा जी से कहा, मुझे ऐसा वर दो कि ऐसा दामाद मिले जो शिव जी के भी दांत खट्टे कर दे। विंध्याचल सेड टू ब्रह्मा जी, गिव मी अ बून दैट आई गेट वन सन इन लॉ हु डिफीट्स शिव जी ऑल्सो। विंध्याचल इज नेम ऑफ अ माउंटेन, वर मीन्स बून एंड दामाद इज सन इन लॉ। गूंगे को गुड़ खिलाना, सो दिस इज़ यूज टू इंडिकेट समवन हु कैन नॉट डिस्क्राइब अ फीलिंग, बिकॉज अ पर्सन इज गूंगा मीन्स समवन हु कैन नॉट स्पीक, हाउ विल ही डिस्क्राइब अ फीलिंग। सो ये गूंगे को गुड़ खिलाने जैसा है, वो उसका स्वाद कैसे समझाएगा। इट इज़ लाइक फीडिंग जैगरी टू अ पर्सन हु कैन नॉट स्पीक, ही विल नॉट बी एबल टू डिस्क्राइब इट्स टेस्ट। गुड़ मीन्स जैगरी, खिलाना मीन्स टू फीड। Gunga is a person who cannot speak. भैंस के आगे बीन बजाना। The English equivalent of this is to try to teach a pig to sing. Means when one tries to explain something to a person who has no intelligence or capability for understanding it. Example, भैंस के आगे बीन मत बजाओ, वो वही करेगा जो उसे करना है। Don't waste your time. He will do what he wants to do. So in short, this can be translated to don't waste your time in explaining to someone who has no intelligence for understanding it. Bhains is a buffalo. Bean is a type of an instrument. Bajana is to play. Apna haath Jagannath means when you rely on yourself for doing your work. It means having faith in your own efforts for doing the things. Example, मैं उसे करने को नहीं कहूँगी, अपना हाथ जगन्नाथ। आई विल नॉट आस्क हर टू डू इट फॉर मी, आई विल डू माई वर्क माई सेल्फ। हाथ मीन्स हैंड एंड अपना हाथ मीन्स वंस ओन हैंड एंड जगन्नाथ इज़ द लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स। बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। When a person does not know the value, quality or taste of something, you can use this proverb. You have never eaten rasmalai and you are saying it is not nice. This is like, what does monkey know about the taste of ginger? तुमने कभी रसमलाई नहीं खाई और तुम कह रहे हो कि वो अच्छी नहीं है। ये तो वही बात हुई, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। बंदर इज़ मंकी, अदरक मीन्स जिंजर and swad is taste. So a monkey will never be able to describe or even know the qualities of ginger. Music.